तो अपना हाथ लॉक हो जाएगा। क्यों? चिन में लॉक हो जाएगा। ठीक है, तो ये पोर्शन रखने का। ठीक है, ताकि ये हाथ फ्री रहे और फोर्स यहाँ पे अप्लाई नहीं होगा। ये जो डायगोनल है ना, मैंने बताया था ना डायगोनल शोल्डर ब्लेड वाला, वो डायगोनल फोर्स अप्लाई होगा बस। किसे डालो? ठीक है, ये टेढ़ा हो जाता है। ये हाथ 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 निकालो बाहर, हाथ निकालो बाहर, आराम से। ठीक है, रेडी? उठाओ गर्दन उठाओ। ठीक है, रेडी? अभी भी टेढ़ा नहीं है। ये देखो बस, ये नीचे की तरफ प्रेस कर लो। इसी को दूसरे तरीके में आप कर सकते हो, कुर्सी पे बैठा के बैठ जाओ।